लो भाई, पानी में गिरे हुए बोर्ड को साफ करने का सबसे आसान तरीका। ये लो थिनर, इसे किसी भी बर्तन वगैरह में डाल दो, प्लास्टिक का, स्टील का, काय का भी हो। फिर उसके साथ ये डिस्प्ले साफ़ करने वाला रिमूवर, थोड़ा सा इसे भी डाल दो, आपस में मिक्स हो जाएंगे। फिर उसके बाद इसमें तुम अपना बोर्ड रख दो। ये देखो, दोनों साइड से लो। फिर तुम्हारी ये आ गई मोटर को इसमें लगाया और ये देखिए कितनी आसानी से सारा पानी बाहर आ जाएगा। थोड़ी देर तक ऐसे ही चलाना है, ठीक है। ये देखिए सारा पानी के अंदर, बोर्ड के अंदर जो गंदा था सब बाहर आ गया। ठीक है, आप भी बना सकते हैं।